जिएंगे हम। ओ दिल्ली लेके जा रहे हो, कैसे जिएंगे हम। दिल्ली लेके जा रहे हो, कैसे जिएंगे हम। दिल्ली लेके जा रहे हो, कैसे जिएंगे हम। जब याद तेरी आए, जब याद तेरी आए, और रो रो मरेंगे। और ये वही हमारे नंद किशोर हरगनपुर वाले अपनी जिंदगी गुजारा दूध पीने के लिए फ्री भैया लिखना नहीं। नंद किशोर श्रीमान ये देवेंद्र भैया लोकटपुर के रहने वाले 100 रुपया बाहर में देते हैं, कंपनी हार्दिक धन्यवाद दे रही है। और सुनने हो जब याद तेरी आए, हो जब याद तेरी आए, और रो रो और पिंजड़ा बना गया आपका, मैं ना बनेंगे। पिंजड़ा बना गया आपका, तोता बनेंगे हम। पिंजरे में बंद करके और बोली सुनेंगे वही हमारे सन्नाम सिंह भैया फ्री दे रहे 10 रुपया लिखना नहीं। सन्नाम सिंह देवेंद्र भैया और ये 10 रुपया में तीनों लोगों को फ्री दे रहे भैया, लिखे नहीं जाएंगे। हो दिल्ली लेके जा रहे हो, कैसे जिएंगे हम। और ये रत्नेश भैया करौली और ये लिखे गए भैया 100 रुपया। दिल्ली लेके जा रहे हो, कैसे जिएंगे हम। जब याद तेरी आए, जब याद तेरी आए, और रो रो मरेंगे। वही हमारे चुन्नी लाल अशोकपुर वाले
और वो भी 100 रुपए देते हैं हमारे चुन्नीलाल अशोकपुर वाले। हेलो हे दासी, हाँ आज बोलिए। तुम्हारे लिए काम नहीं करोगी कि नहीं? जो वो करने लायक होगा तो कर दूंगी।